जब कोई घर में खाना बनता है। अबे ये डाल देते हो, अच्छा लगेगा शायद। डाल दिया। हाँ बेबी, बकवास लग रहा है। देर ये खाना है क्या? देर प्रतियोगिता में हिस्सा लेता है। हाँ ये देखो, मैंने ये डाल दिया, ये भी डाल दिया, ये भी डाल दिया, ओ ये डाल दिया। बहुत अच्छे से साफ कर रहा है ये बंदा, फास्ट आ जाएगा शायद। हो नाजिम नाजिम नाजिम, ये लो तुम फास्ट हो गए, तुम्हारा पैसा ले लो, ले लो। दोनों में बहुत ज्यादा भेदभाव।